वेलकम बैक टू माय व्लॉग गाइस। तो हमारी एंट्री हो चुकी है तान नेचर व्लॉग में। चलो मैं आपको पूरा तान नेचर व्लॉग दिखाता हूँ और तुमको बताता भी हूँ। तो अगर आना चाहते हो ना तो सुबह का टाइम बेस्ट है, क्योंकि गर्मी नहीं लगेगी और आप पूरा घूम सकते हो। फिर हमने झूले झूला, ये सीमेंट से बना है और ये देखो बहुत सारे झूले लग रहे थे, हमें बहुत मज़ा आ रहे थे। फिर हम देखो कुछ जंगल से में घुस गए थे, पर उसमें मज़ा भी आया था। फिर हमें डर भी लग रहा थोड़ा बहुत और गर्मी भी लग रही थी बहुत। मैंने तो अपने ऊपर स्वाद भी डाल ली है। ठीक है गाइस, लाइक भी कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना। इसको तो चक्कर ही आ गया। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा तो जाके देखो। चलो बाय।